तो गाइस सारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रणधीर सिंह और आपके लिए मैं हींग के फ़ायदे लेकर आए हैं। रोज़ाना एक चुटकी हींग खाने के फ़ायदे। हींग का उपयोग आयुर्वेदिक औषधि के रूप में किया जाता है। यह कई स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज में फ़ायदेमंद होती है। इसके सेवन से शरीर के कई तरह के लाभ मिल सकते हैं। एक चुटकी हींग खाने से क्या होता है? हींग में कई पोषक तत्व पाए जाते हैं जो सेहत के लिए बेहद बहुत ज़रूरी होते हैं। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो इसे एक प्राकृतिक टॉनिक मानते हैं। मेटाबॉलिज्म होता है बेहतर। अगर हम हींग खाने के फ़ायदों की बात करें तो यह वज़न कम करने में मददगार होता है। हींग का सेवन करने से मेटाबॉलिज्म बेहतर होता है, कैलोरी भी घटती है जिससे वज़न घटाने में सहायता मिलती है। स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है। हींग में कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो स्किन के लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं। आप इसे खाने या गर्म पानी के साथ रोज़ाना एक चुटकी भर सेवन करते हैं तो लाभ मिलता है। सर्दी जुकाम में राहत। बदलते मौसम के दौरान हींग का सेवन लाभकारी होता है। इसके मौजूद एंटीबैक्टीरियल गुण सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। मांसपेशियों के दर्द में राहत। हींग में ऐसे तत्व होते हैं जो शरीर की मांसपेशियों को सूजन और ऐंठन को कम करने में मदद करते हैं। सर्दियों में मांसपेशियों के दर्द से आराम मिलता है। पाचन संबंधी समस्याएं। आजकल पाचन संबंधी समस्याएं बहुत बढ़ रही हैं। इस स्थिति में हींग का सेवन लाभकारी होता है। यह भोजन के बाद होने वाली कब्ज को दूर करने में मदद करती है। इसके लिए आप गर्म पानी के साथ एक चुटकी भर हींग का सेवन कर सकते हैं। हींग के पोषक तत्व जो सेहत के लिए बेहद ज़रूरी होते हैं। हींग हमारे लिए बहुत पाचन शक्ति में उपयोगी होती है। और इस वीडियो को इतना फैलाओ कि लोग जागरूक हो जाएं और खुद भी जागरूक रहें। जय हिंद।